all. So today our plan and objective is to explore the outer infrastructure of Central University of Haryana. So we are moving from the site of Jand village, which is close to Central University of Haryana, and you can say Central University of Haryana is inside this village. Jand and Pali, there are two different villages. You can see the ambience and the environment is completely just like any village. साधारण से विलेज है, हम कह सकते हैं कि प्रकृति की गोद में सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा. Hello, welcome to Central University of Haryana. So I am Alekha Suchyudanand. Today our objective is to explore the infrastructure of Central University of Haryana. So I will show you different department, different segment, different part of this university from its outer view. One day we'll explore the internal setup or internal facility what we have provided to each and every student of Central University of Haryana, that we will going to explore, and stay with us. Have a visual look of this university. So while you are inside the campus, you have to follow the first rule, that is your speed limit of your vehicle. It may be a scooter or a four-wheeler. You should follow the speed limit, that is 30 km per hour. आप जब कैंपस के अंदर रहोगे तब आप ये चीज़ ज़रूर फॉलो कीजिए कि आपका जो गाड़ी की स्पीड लिमिट हो 30 किलोमीटर पर आवर से नीचे होना चाहिए. सो दिस इज़ द इंस्ट्रक्शंस विच यू कुड सी. सो लेट्स एक्सप्लोर सम अदर पार्ट. सो हियर यू कैन सी व्हेन यू एंटर इनसाइड द कैंपस, you can have a board, and in this board you can see, let me go a little bit closer. So here you can find to the right hand side there is boys hostel and girls hostels and some of the department of Central University of Haryana. So let's move to the girls hostels and some other part of this university. So you can see the green and the beauty of nature imbibe, or everywhere you can notice the nature, greenery and the calm environment, which is important for any kind of university or any kind of institutions who is dedicated for education. We are taking the picture of this university during the lockdown, therefore you can't see any students or any faculty member. And here we have auditorium, and in the right hand side, in the left hand side, you can have an auditorium, and this is VIP guest house, and near to that we have a stand of cycle stand and all those things. And here I want to show you, this is the post office.
ये आपके पोस्ट ऑफिस से कोई भी आप जरूरी चीज़ें भेजना है या कोई रिसीव करना है, यू हैव टू कंटैक्ट. एंड दिस पोस्ट ऑफिस इज लोकेटेड इनसाइड द कैंपस, नो नीड टू गो आउटसाइड. एंड नियर दिस पोस्ट ऑफिस लेट मी शो यू देर इज ए बैंक फॉर स्टूडेंट, डेडिकेटेड फॉर स्टूडेंट एंड फैकल्टी मेम्बर और द यूनिवर्सिटी. दैट वॉज PNB, पंजाब नेशनल बैंक. And you can see there is a board of Punjab National Bank. यूनिवर्सिटी के अंदर आपको एक इलेक्ट्रिक सबस्टेशन मिलेंगे जो कि आपको अश्योर करता है कि आपका जो इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी कैंपस के अंदर 24/7 हो. और अतिथि गृह आप यहाँ देख सकते हो. सो लेट मी गो लिटिल बिट क्लोजर. राइट हैंड साइड में आप एंड दिस इज द पार्किंग, आप अपने गाड़ी और अपने व्हीकल को यहाँ पार्क कर सकते हैं. और ये गर्ल्स हॉस्टल है और साइड में हॉस्टल जो गेस्ट हाउस है अतिथियों के लिए, फैकल्टी मेंबर्स या कोई बाहर से अतिथि VIP आते हैं तो यहाँ ठहरते हैं. एंड दिस इज द प्लेस फॉर गर्ल स्टूडेंट. एंड दिस इज द आउटर. टुडे माय ऑब्जेक्टिव इज टू शो यू द आउटर एम्बियंस ऑफ दिस यूनिवर्सिटी. ये पुरुष छात्रावास है. This is boys hostel and here you can see near the hostel there you can find one ambulance for medical facility and buses for university student to move from one place to another place. You have we have buses like this. State and stationery thing you can get it from here. And small canteen, you can have your breakfast and something which you want can you have. And this is the new hostel. From the outside you can see this was the new hostel. And in that way in मैं आप लोगों को गर्ल्स हॉस्टल बॉयज हॉस्टल दिखा दिया. इसके अलावा मैं कुछ और चीजें जो कि पास देख सकते हैं तो दिखाता हूँ. हॉस्टल में आप लोगों को
24/7 सिक्योरिटी फैसिलिटी मिलेंगे जो कि आपकी सुरक्षा को अश्योर करते हैं। नमस्ते जी, ठीक है। हाँ, लॉकडाउन के कारण और सब सही है। थैंक यू जी। सो हियर यू कैन सी द फैसिलिटी ऑफ सिक्योरिटी सर्विस यू हैव। और can spend some time here in this hostel. You have gym facility from the outside. Let me show you. Okay, now let's move to other segment or other sections of this university. Main iske bare mein zyada kuch bolna nahi chahunga, but I could show you the green मैं आपको ये साइकिल की टूर में लेके आया। मैं जो भी चीज़ आप देख रहे हो, एक साइकिल में बैठ के जो चीज़ हम देख सकते हैं वही आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो हम अभी जा रहे हैं जो डिफरेंट शिक्षण विभाग है जहाँ बच्चों के क्लासेस होते हैं, वहाँ पर हम साइकिल में जा रहे हैं। तो ये डिस्टेंस बहुत लंबा नहीं है, आप पैदल भी जा सकते हो। यूनिवर्सिटी ऑल्सो प्रोवाइड बस फैसिलिटी टू कवर दिस डिस्टेंस। और यूनिवर्सिटी के ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि कंस्ट्रक्शन के फेज में है, और आप जब यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंदर घूमोगे तो विल नोटिस सो मेनी प्रोजेक्ट्स आर इन द प्रोसेस टू बी कंप्लीटेड। और सबसे बड़ी बात है, मैं जो बार बार आपको बताता हूँ कि बहुत ही सुंदर नेचर के साथ, नेचुरल ब्यूटी के साथ आपको समय बिताने के लिए अवसर मिलेगा। बीच बीच में आपको नीलगायें और तरह तरह की चिड़ियाँ आपको देखने को मिलेंगी। यह है सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा का रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स। आप जब अपने क्लास जाओगे तो राइट साइड, लेफ्ट साइड में आप देखोगे
थोड़ा सा हम भी घूम के आते हैं। और आपको ग्राइंडर की डिफरेंट मशीन की आवाज़ सुनाई देते होंगे। वजह ये है कि नया यूनिवर्सिटी है जिसके लिए हर जगह आपको कंस्ट्रक्शन की इन प्रोसेस देखने को मिलेंगे। कुछ और भी बिल्डिंग्स जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन है। जा रहे हैं स्टाफ क्वार्टर की ओर, जहाँ आपके फैकल्टी मेंबर्स और यूनिवर्सिटी के सारे स्टाफ रहते हैं। बोर्ड में देख सकते हो टाइप 2 एंड टाइप 4 जो कि राइट हैंड साइड में है, और खेल कूद की भी फैसिलिटीज है यहाँ पर जो कि स्टाफ मेंबर है। ये रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स स्टाफ के लिए इस तरह के दो कॉम्प्लेक्स अभी स्पेस में है। आपको दिखाता हूँ जहाँ की सिक्योरिटी की सारे अरेंजमेंट है। ओके सो लेट मी पार्क हियर एंड लेट्स टेक सम फोटोग्राफ्स। I would like to take some photographs of the campus during lockdown. If I would like to take photographs of the campus. Okay, let me take the setup in which I am. रेसिडेंशियल कम्प्लेक्स से हम चलेंगे क्लासरूम की ओर। नाउ आई विल मूव टूवर्ड द क्लासरूम। इट विल टेक जस्ट 1 or 2 minutes इन साइकिल लाइक दिस। And right to this, there is the university playground. Which is in the process of development. Still, we have enough space for any kind of sports activity, both indoor and outdoor. Thank you.
वो जो रास्ता मेन गेट से आता है वही रास्ता हम पकड़ रहे हैं। We can call it the real heart of the university. University campus की जो heart है, जहाँ पर ज़्यादा activities होते हैं, जहाँ पर बच्चों का classes होते हैं, lab है। अभी हमारे पास बहुत ही sophisticated, बहुत ही advanced lab and क्लासरूम फैसिलिटी ऑडिटोरियम के साथ कैंपस की आप देख सकते हो हमारे सामने तीन बिल्डिंग है। बोर्ड में भी आपको थोड़ा सा करीब देखे दिखा था। तो हियर यू कैन सी वी हैव फोर डिफरेंट We have 1, 3, 4. It means we have 3 academic block. In this poster, you may read this. शैक्षणिक खंड 1, 3, और 4. हमारे पास बहुत ही हाई एंड और हम कह सकते हैं सारे फैसिलिटीज से भरपूर 4 कैंपस आपको यहीं से दिखाई देंगे। और मेरे सामने आप देख पाते होंगे मैं यहाँ थोड़ी देर रोकना चाहूँगा। ओके सो अगेन वेलकम टू सेंट्रल यूनिवर्सिटी सच्चिदानंद। वी कैन से वी आर एट द हार्ट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी एंड बिहाइंड मी यू कैन सी दिस इज वाईफाई पार्क। So here you can spend your time when you don't have any class or after end of this class. So we have 1, 3, and 4. We have 3 academic block. इसके अंदर आप classes और तमाम labs है। मैं आपको थोड़ा सा करीब से दिखाऊंगा but ये जो location है ये है आपकी Wi-Fi park है जहाँ से आपको 3 डिपार्टमेंट 3 सेगमेंट जो एकेडमिक कहते हैं यू कैन विजिट टू एनी डिपार्टमेंट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर लोकेशन जिसको मैं कहूँगा दिस द हार्ट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी एंड लेट हैव ए क्लोज व्यू विथ मी। आपको वाईफाई फैसिलिटी यहीं से बहुत ही स्ट्रॉन्ग आपको मिलेंगे और आपको कोई भी एकेडमिक एक्टिविटीज़ हो कोई भी काम हो तो इंटरनेट की कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आपके बाहर हो क्लासरूम के अंदर हो हर जगह आपको हॉटस्पॉट की सर्विसेज है। हियर यू कैन सी लेट्स हैव ए ग्लिम्स ऑफ ऑल दिस कॉम्प्लेक्सेस। दिस इज़ योर वाईफाई पार्क एंड हाई स्पीड इंटरनेट फैसिलिटी है। आप यहीं अपनी साइकिल को पार्क कर सकते हो और यहाँ से साइंस की ज़्यादातर डिपार्टमेंट से ब्लॉक 1 में दिस ब्लॉक 1 दिस वन इज एंड नेक्स्ट टू दिस दिस इज आवर ब्लॉक 1 बट अगेन वी हैव ब्लॉक 3 and next is block 4. कैंपस की ब्यूटी देखते ही पता चलता है। कैंपस की ब्यूटी आपको इसके विजुअल से ही पता चल जाता है। राउंड लगा लिया ये है ब्लॉक 4 जहाँ पर आपको मास कम्युनिकेशन के डिपार्टमेंट मिलेंगे which is one of the best and well-equipped and active department.
This is block 4. Let's have a closer look of all these three blocks. Or अभी लॉकडाउन है. आफ्टर लॉकडाउन यू कैन सी यू कैन फाइंड स्टूडेंट्स दे यूज टू रीड हियर दे स्पेंड देयर टाइम. और ये रास्ता पूरा कनेक्टेड इंटरकनेक्टेड है. आप यहाँ से आप कहीं भी जा सकते हो. हम आ चुके हैं ब्लॉक 1 में, जहाँ पर आपको साइंस की सारे डिपार्टमेंट मिल जाएंगे. ब्लॉक 1. और एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि दिस इज आवर ब्लॉक 1. लेट मी टेक सम फोटोग्राफ्स इन दिस ब्लॉक. So let's continue the journey. ब्लॉक 1 के पास एक बहुत बड़ा ऑडिटोरियम है. आप यहाँ देख सकते हो. दिस इज स्मॉल stall. You can have your breakfast and snacks, tea or something like. You can spend here your time. ये भी एक बहुत अच्छी जगह है. आप यू कैन स्पेंड योर टाइम फॉर सम टाइम एज आई ट्राई टू prepare some set off for. I want to take some photographs. ये सारे photographs मैं आपको provide करूँगा जो लोगों को need है. So
So friend, this was the small overview of the infrastructure of Central University of Haryana. We can't explore in one day or in few hours, we can't explore everything, whatever facility or whatever infrastructure we have in this university. And the next time we'll explore a little bit more about the university, the facility and the scope we have for students of different discipline, those who are want to be with this university. So they should come here and explore more about this Central University of Haryana. For the time being, thank you. Have a nice day.